તેમના મોટા ભાગના વિડીયો તમને નોટિફિકેશન દ્વારા મળી શકે વિડીયો લાઈક કરો તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરો તો આપણે જોઈએ પ્રથમ પ્રકરણ સાધો દેખો જગ બોરાના જેનું સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન મિત્રો આ જોતા પહેલા ખાસ મારે તમને કહેવાનું છે કે આપણી વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન છે જેમાં નીચે મુજબની માહિતી તમને મળવાની છે જેમાં મોસ્ટ ઓફલી બધા જ પાઠ્યપુસ્તકના પ્રકરણની સમજૂતીના વિડીયો સ્વાધ્યાયની સમજૂતીના વિડીયો વિષય પ્રમાણેનું મટિરિયલ પરીક્ષા માટે ઉપયોગી ખાસ અસાઇમેન્ટ પરીક્ષાના પેપરની સમજૂતીના વિડીયો એકમ કસોટીની સમજૂતીના વિડીયો આ બધું જ તમે ગૂગલ પ્લે સ્ટોર ઉપર જઈ વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરશો ડાઉનલોડ કરી ઓપન કરશો આ રીતનું પેજ ખુલે એમાં તમારા મોબાઈલ નંબર નાખો તમારા મોબાઈલ નંબર સેન્ડ ઓટીપી કરશો અને ચાર આંકડાનો ઓટીપી નાખશો પેડ કોર્સમાં ધોરણ પ્રમાણે તમને જુદા જુદા પેડ પ્લાન મળશે જેમાં વિષય મટ્રિયલ આત્વે વગેરે મળશે પરીક્ષાના સમયે પેપરો એક્ઝામ પેપરમાં એકમ કસોટીના અન્ય પેપરો ત્રણથી થી બારમાં ત્રણથી થી બાર ધોરણના વિડીયો વિષય વાઇઝ તમારા પાઠમાં તમે જઈ શકશો અથવા તો શાળા મિત્ર નામની એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરો ધોરણમાં જઈ ઉપર તમારું ઉચ્ચતર માધ્યમિકમાં જઈ ધોરણ સિલેક્ટ કરી પાઠ્યપુસ્તકમાં વિષય પ્રમાણે તમે પાઠ વેટ ડિજિટલ ડિજિટલના વિડીયો ફ્રીમાં મેળવી શકશો એટલે તમારા મિત્રો દોસ્તોને ચોક્કસથી જાણ કરજો તમે પણ ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ करजो पहलू निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए गए विकल्पों में से चुनकर पहलू कबीर के मतानुसार सच कहने पर जगत के लोग क्या करते हैं तो चार ऑप्शन विद्यार्थी मित्रों साचो जवाब मारने दौड़ते हैं बीजू इनमें से किन लोगों का ज्ञान ज्ञान व्यर्थ है तो पहलू जो आत्मज्ञान को छोड़ पत्थर की पूजा करते हैं तुर्कों की क्या पहचान है तो मेहर सी जवाब बीजू एक एक वाक्य में उत्तर दीजिए पहलू जगत के लोग किस पर जल्दी विश्वास करते हैं तो जगत के लोग झूठी बातें करने वालों पर जल्दी विश्वास करते हैं बीजू हिंदू और मुस्लिम आपस में क्यों लड़ते हैं तो हिंदू और मुस्लिम आपस में लड़ते हैं क्योंकि वे ईश्वर के बारे में सच्चाई जानने की कोशिश नहीं करते तीजू अंत काल में कौन लोग पछतावा करते हैं तो माया में लिप्त गुरु से मंत्र लेने वाले शिष्य स्वयं तो डूबते ही है गुरु को भी ले डूबते हैं और अंत में पछतावा करते हैं तो हिंदी लो, हिंदू लोगों की क्या पहचान है मूर्ति पूजा माला छापा और तिलक ये हिंदू लोगों की पहचान है तीसरा प्रश्न दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए कौन से लोग ईश्वर से दूर है हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्मों के ठेकेदार धर्म के नाम पर बाह्य आडम्बरों में लिप्त है वे लोग इसी को ही ईश्वर प्राप्ति का मार्ग मान बैठे है ऐसे लोग ईश्वर से दूर है ओलिया खुदा को क्यों नहीं जान पाए तो पीर और ओलिया बाहरी दिखाओ को ही खुदा की प्राप्ति का मार्ग मान बैठे हैं। वे कुरान पढ़ते हैं और शिष्य बनाते हैं। ये लोग, लोगों को नजार, मजारों पर इकट्ठा करते हैं पर खुदा को ये लोग नहीं पहचान पाए है बाह्य आडंबर मूर्ति पूजा के बारे में कबीर क्या कहते हैं तो कबीर कहते हैं कि बाह्य दिखावों में विश्वास करने वाले लोग पीपल के वृक्ष और पत्थर मूर्ति की पूजा करते हैं वे तीर्थ व्रत में अपना समय बर्बाद करते हैं पर आत्मज्ञान के बारे में इन्हें कोई जानकारी नहीं है प्रश्न चार पांच छह पंक्तियों में उत्तर लिखिए पहलू हिंदू व मुस्लिम धर्म की क्या स्थिति है पद के आधार पर बताइए तो जवाब कबीर न हिंदुओं से प्रसन्न है न मुसलमानों से वे कहते हैं कि हिंदू राम को अपना मानकर उन्हें भगवान मानते हैं मुसलमान रहमान को अपना सर्वस्व मानते हैं इस बात को लेकर वे आपस में झगड़ते हैं यहाँ तक कि मरने कटने को तैयार हो जाते हैं वे नहीं समझते कि राम और रहमान दोनों एक ही है परंतु सच्चाई जानने की कोई कोशिश नहीं करता इस प्रकार हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्मों में अज्ञान की स्थिति है बीजो प्रश्न दोनों धर्मों में से कौन दीवाना है तर्कपूर्ण उत्तर दीजिए तो कबीर कहते हैं कि पीर और कुरान तथा धर्म की दूसरी किताबें पढ़ते हैं वे दूसरों को अपने अनुयायी बनाते हैं पर वे खुदा के बारे में कुछ नहीं जानते हिंदू भी ढोंग और पाखंड को ही धर्म समझते हैं पर आत्मज्ञान के बारे में अज्ञानी है सच तो यह है कि हिंदू और मुसलमान दोनों अपनी नैतिकता भूल गए हैं हिंदुओं की दया मानवता मुसलमानों की कृपा दृष्टि दोनों के हृदय से गायब हो गए हैं सचमुच ये अपने अपने अज्ञान में दीवाने हो गए हैं तीसरा सवाल कबीर ने हिंदू इस्लाम धर्म में व्याप्त बाह्य अडम्बर का खुलकर विरोध क्यों किया है समझाइए तो कबीर ने हिंदू और इस्लाम धर्म में फैली बुराइयों को बहुत निकट से देखा था वे कहते हैं कि हिंदू धर्म बाहरी दिखावों में विश्वास करता है उसमें पत्थर मूर्ति की और पीपल के पेड़ की पूजा की जाती है छापा और तिलक जैसे आडंबर किए जाते हैं इसी तरह इस्लाम धर्म में पीर और ओलिया लोगों को अपना अनुयायी बनाते हैं और उन्हें मजार पर बुलाते हैं असल में ईश्वर के सच्चे रूप को न हिंदू जानते हैं न मुसलमान और न मुसलमान वे दिखावों को ही धर्म समझते हैं इस प्रकार कबीर ने हिंदू और इस्लाम दोनों धर्मों का खुलकर विरोध किया है समानार्थी शब्द लिखे बोराना दीवाना थोथा खोखला अभिमान अहंकार अनुमान अंदाज दूसरा मानक रूप लिखिए आत्म आत्मा अस्नाना स्नान शिष्य शिष्य मरम मरम पाथर पत्थर कबर कबर तो आ रीते विद्यार्थी मित्रों सरस मजा सॉल्यूशन थे हमें आ स्वाध्याय જો પીડીએફ જોતી હોય તમામ તમામ વિષયના ચેપ્ટરની તો આપણે જે વાત કરીએ એ પ્રમાણે વેડ ડિજિટલ એજ્યુકેશન એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરી પેડ કોર્સમાં તમને મળી જશે તો તમારા મિત્રો દોસ્તોને ચોક્કસથી જાણ કરજો શેર કરજો અને ખાસ સબસ્ક્રાઈબ કરજો જેથી તમને આવા અવનવા વિડીયો આપણે પૂરા પાડી શકે તો અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત